मेरे सहित और दो ये देखो आगे और अंकल तो एक्स्ट्रा है अंकल एक्स्ट्रा है। एंडिंग ऑफ द शो। हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जर्नी विद जयश्री। आई एम जयश्री कानावत, फाइनल ईयर एमबीबीएस स्टूडेंट। फाइनली हम एमबीबीएस इतने ब्लॉग इसलिए बना रहे थे क्योंकि हम थर्ड ईयर में थे और हमें लगा कि पहले पास है उसके बाद ब्लॉगिंग स्टार्ट करेंगे। तो ये हमारा डे 1 है, मतलब फर्स्ट व्लॉग है। फर्स्ट व्लॉग है, हाँ नहीं फर्स्ट व्लॉग है। इसका व्लॉग भी तो फर्स्ट है ना एमबीबीएस का, मतलब हमारे यूट्यूब चैनल का। ये सीमा है गाइस, गरिमा, ईशा, बाकी लोग उधर हिसाब किताब कर रहे हैं तो उनसे अभी बुलाते हैं। वो ये है सुनीता जी, ओजस्वी जी और कीर्ति जी, और वो हमारे अंकल जो हमें लेके आए। तो आज हम इसमें क्यों आए क्योंकि हमारे क्या बस अभी थोड़ा बच्चों की हमारी पता नहीं कुछ मरीज बन के आएंगे, ठीक करके आएंगे, बस नहीं आएंगे तब तक ऐसे ही जाना पड़ेगा। और है कितने लोग पीछे बैठे हैं, 4 मूर्तियाँ, 4 यहाँ पे और 3 यहाँ पे मेरे सहित और 2 ये देखो आगे और अंकल तो एक्स्ट्रा है अंकल एक्स्ट्रा है, बाकी सब गाइस कुछ नया तूफानी करने का सोचा है हमने आज। हम सोच रहे हैं कि ये बॉनफायर के हमारे 7 बजे गेट में तो हम कर नहीं पाते, तो हम अंदर ही करने का सोच रहे हैं। तो हम यहाँ से लकड़ियाँ चुरा रहे हैं या फिर उठा रहे हैं, कुछ भी देखो हमारी है, हमारी समझ रहे हो ना। ले और हम जा रहे हैं हमारे हॉस्टल के अंदर। गाइस ऑलरेडी यहाँ पे लोग प्रेजेंट है और हम लोग कुछ अलग करना चाहते हैं, इसलिए हम यहाँ लकड़ियाँ लेके आए। सीआर की परमिशन की जरूरत है हमें। क्या हम यहाँ बॉनफायर कर सकते हैं? स्ट्रक्चर तैयार हो चुका है, पता नहीं रहेगा नहीं रहेगा, लेकिन तैयार हो चुका है। और ये और अभी इसका दीप प्रज्वलन होएगा, दीप प्रज्वलन। ये कॉपियाँ जिनको हम नहीं पढ़ पा रहे हैं या फिर जिनको हम पढ़ चुके हैं वो जलाई जा रही है। क्या आप मेरे हाँ तो ये दिख रही है गाइस, लड़की हॉस्टल में आके बैठे। पासिंग द पार्सल खेल रहे थे जिसमें सीमा पे रुका है और सीमा शायरी सुनाएगी। यार धुआं मिस्टेक कर रहा है। हाँ मिस्टेक। अरे रुक जा साइलेंट। हर किसी को अपने घाव बताया ना करो। वाह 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 वाह। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकल। हाँ नहीं आगे आगे। मुट्ठी में लिए फिरते हैं नमक काज के लोग। नमक आज के लोग कि हर किसी को अपने घाव बताया ना। वाह वाह गाइस, सुनीता पे आ गया है, सुनीता पे आ गया। इसके अलग ये पैसे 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 विधि मेरे पे आ गया गाइस खुद ही। वाह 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 पसंद है, किसी को लाइट पसंद है। वाह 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 वाह। किसी को व्हाइट पसंद है, किसी को लाइट पसंद है। हमें तो आपके हेयर स्टाइल पसंद है।
यार मैं नहीं चाहती कि वो मेरे बुलाने से आए। मैं नहीं चाहती कि वो मेरे बुलाने से आए, मैं चाहती हूँ कि उसे मेरी याद सताए और वो किसी बहाने से आए। गाना अच्छा चला यार। कीर्ति पे आया गाइस, कीर्ति पे आया। हाँ अरे चल जाएगी वो। तेज गाना चलाओ थोड़ा। ये तो ऐसे फेंकते रहो उधर वाले। क्या इसकी आवाज कम नहीं हो गई क्या? हाँ ये मन से चलता है ये। क्या हो रहा है ये? अरे छोड़ो, तुम्हारे दोनों का आ गया है। साजिश साजिश साजिश। एक मीम का रिक्रिएट करने को मिला है। हाँ कोई नहीं बोले। Smell तो है। Pooja, what is this behavior? I'm sorry. I'm sorry. If you can't take it by mistake, then pick it up if it bothers you. You will pick it up. ओके ओके गाइस, हो गया। समझ नहीं आया पर काफी अच्छा लगा हमें। ठट दे तू। ओ ओ पड़ोसी स्पॉटेड। मेरे दिल की जो तेरे नाम पे मेरी जिंदगी लिख दी मेरी। तेरे नाम पे मेरी जिंदगी लिख दी। को टास्क मिला है भजन पे डांस करने का। लाए गई रे। अरे शक्ति हमें देना दाता, का विश्वास कमजोर होना। प्रार्थना पत्र पढ़ रही। वो प्लेट याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाना। हाय मैं मर ही जाऊं जो तुझको ना पाऊं, रातें होठों पे लम्हा लम्हा नाम तेरा है, तुझको ही गाऊं मैं। हमारी बोन फाइन नाइट खत्म हो चुकी है और अब हम इसको बुझा रहे हैं। वो मेरे कमरे पे हम हमला कर रखा है इन लोगों ने, हम इसको बुझा लेते हैं। ये भी ज़रूरी क्योंकि फेल जाएगा नहीं तो।